सो गाइस आज के वीडियो के अंदर मिस्टर इंडियन बनाने जा रहे हैं कार के अंदर मैगी। चलो दोस्तों, कार के इंजन के अंदर मैगी बनाने जा रहे हैं। आपको आपकी प्यारी फ़ोन की कसम, आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो। शॉर्ट्स को एक लाइक जरूर से कर देना मेरे भाई। तो गाइस यहाँ पे देखो पानी वानी सब डाल दिया गया है गाइस। तब तक गाइस यहाँ पे सब सेटअप पूरा तैयार होता है, तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी में दबा देना, ठीक है। सो गाइस यहाँ पे सेटअप तैयार हो चुका है, तो हम लोग जल्दी से थोड़ी देर के लिए गाड़ी को बढ़ा लेता है, बढ़ा लिया गया है। मिस्त्री ने करने तो गाड़ी चलाया कि इंजन पूरी गर्म हो जाए। तो गाइस यहाँ पे मैगी एकदम अच्छे से बन के तैयार हो चुकी है। तो अगर आपको ऐसे शॉर्ट्स देखना तो जल्दी से सब्सक्राइब करो, आपको आपके फ़ोन की कसम।